जनरेटर सेट, ठीक है। यहाँ पे क्या है, सबसे पहले एक एसी मोटर लगी है और कपलिंग से जुड़ा हुआ एक डीसी जनरेटर लगा हुआ है, ठीक है। ये आपका डीसी जनरेटर हो गया, कपलिंग है ये, ठीक है। इसके शाफ्ट में एक कपलिंग लगी हुई है, कपलिंग के द्वारा ये दोनों आपस में जुड़े हुए हैं, ठीक। करते क्या है, एसी जनरेटर में एसी करंट के द्वारा इसको एसी करंट दिया जाता है, ठीक है। अब ये एसी करंट इसमें दिया जा रहा है, अब ये चलने लगा, ठीक है। अब जब ये चालू होगा तो ये घूमेगा ऐसे, ठीक है। ये घूमना शुरू हो गया मान लो, ठीक। अब यहाँ पे ये घूमना शुरू हो गया, मोटर अपने आप घुमाएगी, एसी अपने आप घूमेगी, ठीक है। एसी मोटर कपलिंग के से जुड़ा होने के कारण डीसी जो क्या होगा, घूमना शुरू कर देगा। ये घूमना शुरू कर देगा। तो अभी हम लोग ने अब चेक किया था, कहाँ गया वायर, लाओ चेक करके देखते हैं फिर से, ठीक है। अब जैसे तो यहाँ पे जब हम लगाएंगे तो देखिए, घुमाओ, देखो ये एम्पियर चल रहा है ना, देखिए करंट बनने लगा, ठीक है। कौन सा करंट बन रहा है, डीसी करंट, ठीक है। तो जब मोटर चलती है, एसी मोटर चलेगी तो डीसी मोटर को चलाएगी, और डीसी मोटर जब चलेगी तो इसमें डीसी करंट पैदा होगा। कितना पैदा होगा, 40 से 45 वोल्ट और 50 से 1000 एम्पियर, ठीक है। जितना इंजन में पैदा होगा उतना ही ये पैदा होगा, ठीक है। अब यहाँ से जब हमको लो वोल्टेज और हाई एम्पियर का करंट डायरेक्टली मिल जा रहा है तो हम इसमें क्या करेंगे, वेल्डिंग केबल लगाएंगे और डायरेक्ट वेल्डिंग कर लेंगे। समझ में आ गया। ये है आपका मोटर जनरेटर सेट, ठीक। चलिए।